राम शपथ सत्य कहो सुभाओ, राम मात मोहि कहा न काऊ। मैं सबकी न तू ही बिनु पूछे, तात परे मनोरथ छूछे। ऋषि परिहरि अब मंगल साजू, कछु दिन गए भरत युवराजू। एक ही बात मोहि दुख लागा, बर दूसरे यस मंजस मांगा। अजहु हृदय जरत तेहि आचा, ऋषि परिहास की साचहु साचा। कई तजरो से राम अपराधो, सबको कहत राम मुझ साधु। तुम सराहसी करसी स्नेहो, अब सुनि मोहि भयउ संदेहो। जासु स्वभाव अरि अनुकूला, सो कि करहि मात प्रतिकूला। प्रिया हास ऋषि परिहरहु, मांगु विचारी विवेक। जेहि देखो अब नयन भरी, भरत राज अभिषेक। सियावर रामचंद्र शंकर जी उमा, जय जय सीताराम जी हरि। मंगल भवाने अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय। मैं राम जी की शपथ खाकर कहता हूँ कि इस संबंध में राम की माता ने मुझसे कभी कुछ नहीं कहा है। मैंने तुमसे बिना पूछे जो यह किया, उसी से मेरा सब मनोरथ छूछा पड़ गया। अब तुम क्रोध को छोड़कर मांगलिक साज सजाओ। कुछ दिन बाद भरत को युवराज पद दे दूंगा, परंतु मुझको एक ही बात का दुख लग रहा है कि तुमने जो दूसरा वर मांगा है वह असमंजस का है। उसकी आंच से मेरा हृदय अब तक जल रहा है। यह क्रोध हंसी का है अथवा सच है, अथवा अच्छा तुम्ही रामचंद्र का अपराध बताओ, क्योंकि रामचंद्र को सब लोग बड़ा सीधा और नेक कहते हैं। तुम भी स्नेह और प्रशंसा ही करती रही। अब यह सुनकर मुझे संदेह हुआ कि जिस श्री रामचंद्र जी का स्वभाव शत्रु के भी अनुकूल है, वह तुम्हारे प्रतिकूल कैसे करेंगे। हे प्रिय, अब तुम इस हास्य के रोष को त्याग कर विवेक से विचार कर वर मांगो, जिससे मैं नेत्र भरकर भरत का राज्याभिषेक कर देखूं। जियाई मीन बारो बारी बीना, मणि बिन फाड़ी के जियाई दुख दीना। कहे सुभावना छल मन माई, जीवन मोरे राम बिनु नाई। समुझ देखो जिए प्रिया प्रवीणा, जीवन राम दरस अधीना। सुनि मृदु बचन कुमति जिय जराई, मनहु अनल घृत आहुति परई। कहाहु कराहु बिन कोटि उपाया, यहाँ न लागई राउर माया। देहु कि लेहु अयस करनाई, मोहि नय बहुत प्रपंच सुहाई। राम साधु तुम साधु से आने, राम मात भली सब पहचाने। जब जस कौशल्या मोर भलता का, यश फल नहीं देव करि साका। होत प्रात मुनि वेश धरी, जो न राम बन जाय। मोर मरण राहुर यज अपयास, निप समझाओ मन माय। सियावर रामचंद्र शंकर जी उमा, जय जय सीताराम जी हरि। मंगल भवाने अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम।
चाहे जल के बिना मछली और मणि के बिना सर्प दीन दुखी होकर जीता रहे, किंतु मैं तो अपने स्वभाव को निष्कपट भाव से कहता हूँ कि श्री रामचंद्र जी के बिना मेरा जीना नहीं है। हे चतुरप्रिय, अपने जी में समझ कर देखो कि मेरा जीवन राम के दर्शन के ही अधीन है। यह मीठे तथा कोमल वचन सुनकर कुमति कैकई जल उठी, जैसे घृत की आहुति अग्नि में पड़ गई हो। कैकई कहने लगी, हे महाराज, चाहे करोड़ों उपाय क्यों न कीजिए, पर यहाँ आपकी माया न लगेगी। वर दीजिए, या तो ना करके संसार में अपयश लीजिए। मुझे बहुत प्रपंच अच्छा नहीं लगता। राम साधु हैं और तुम सयाने साधु हो। राम की माता भी भली हैं, मैंने सब पहचान लिया है। कौशल्या ने मेरा जैसा भला देखा है, मैं वैसा ही फल उसे साका करके दूंगी। प्रातः काल होते ही यदि रामचंद्र मुनियों के वेश धारण करके वन को नहीं चले जाएंगे तो मेरी मृत्यु होगी और आपको अपयश होगा। हे राजन, इसे आप अपने मन में विचार कर लें। अस कही कुटिल भई उठी ठाड़ी, मानहु रोष तरंगिनी बाड़ी। पाप प्रहार प्रकट भई सोई, भरी क्रोध चले जाई न जोई। दो बर कूले कठिन हठ धारा, भंवर कुबरी बचन प्रचारा। डाक भूप रूप तरु मूला, चली विपत्ति बा हृदय अनुकूला। लखी नरेश बात सब साची, तियमी सुनीचु शीस कर नाची। गई पद विनय किन बैठारी, जनि दिन करे कूल होश कटारी। मांगू माथ अब ही दयु तो ही, राम बिरह जनि मारस मोही। राखू राम कह जय तई भांति, नाही तजरी है जन्म भर छाती। देखी व्याधिया साधि परे उधरनि धुनि मात, कहत परम आरती बचना। राम राम रघुनाथ सियावर रामचंद्र, शंकर जी उमा जय जय सीताराम हरि। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। यह कहकर कुटिल कैकई उठकर खड़ी हुई, मानो क्रोध रूपी नदी और भी बढ़ गई है। यह नदी पाप रूपी पर्वत से प्रकट हुई है, जिसमें क्रोध रूपी जल भर रहा है, जो देखी नहीं जाती, बड़ी डरावनी है। दोनों बर उस नदी के दो तट हैं और कैकई का कठिन हठ कठोर धारा है, और जो कुबड़ी की बातों का फैलावा है वही नदी का भंवर है। जब नदी में बाढ़ आ जाती है तो वह तट के वृक्षों को बहा देती है। राजा दशरथ जी यहाँ वृक्ष रूप हैं, सो यह धारा उनको जड़ से काटती हुई विपत्ति रूपी समुद्र में ले जा रही। राजा ने देखा कि की सब बात सच्ची है, स्त्री के बहाने से ही मेरे सिर पर मृत्यु नाच रही है। तब फिर उसके पैर पकड़ और बैठाकर विनती करने लगे कि तुम सूर्य वंश में कुल्हाड़ी स्वरूप मत बनो। सिर मांगो तो मैं अभी तुमको दे दूंगा, पर मुझे रामचंद्र जी के वियोग में मत मारो। जिस प्रकार से हो सके तुम रामचंद्र जी को रख लो, नहीं तो जन्म भर छाती जलती ही रहेगी। इतने पर भी जब राजा ने कैकई का हठ रूपी रोग असाध्य देखा, तब सिर पीटते हुए पृथ्वी पर गिर पड़े और राम राम, हे रघुनाथ, हे दीन वचन कहने लगे। व्याकुल राव शिथिल सब गाता, करि निकलप तारो मनहु निपाता। कंठ सुख मुख आवन बानी, जनु पाठी दीन बिनु पानी।
पुनि कह काटो कठोर किए काई, मनहु घाव माहुर देई। जो अनता हो से कर तब रहे हो, मांगो मांगो के ही के बल कहे। दुई ही होई एक समय भुवालो, हसब ठठाई फुलावम गालू। दानी कहाव अरु कृपाणाई, चाहिए छेमी कुशल रोताई। छाड़हु बचन की धीरज धरहु, जनी अब लाइब करुणा करहु। तनुति तनय धाम धन धरणी, सत्य संध का तृण सब बरणी। मर्म वचन सुनि राउ कहा, कछु कन दूषण तोर। लागे तो ही पिचास जनो, काल कहावत मोर। सियावर रामचंद्र शंकर जी माँ, जय जय सीताराम हरि। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय। राजा व्याकुल हो गए। उनके सारे अंग ऐसे शिथिल हो गए मानो हथनी ने कल्प वृक्ष को उखाड़ डाला है। कंठ सूख गया, मुख से बात नहीं निकलती, मानो जल के बिना मछली दीन हो रही है। फिर कठोर के कई कड़वे वचन कहने लगी, मानो घाव में विष दे रही है। हे महाराज, जो अंत में आपका यही कर्तव्य था तो मांग लो। यह बात किसके बल से कही थी? हे राजन, दो बातें एक समय में कैसे हो सकती है? ठठा कर हंसना और गालों का फुलाना, दानी कहलाना और कंजूसी भी करना, सूरवीर होकर कुशल क्षेम की भी इच्छा करें। अपने वचन को छोड़िए या धीरज धरें, परंतु स्त्री की तरह करुणा न कीजिए। सत्यवादी के लिए शरीर, स्त्री, घर, धन और पृथ्वी यह सब तृण के समान वर्णन किए गए हैं। हे मर्मभेदी बातें सुनकर राजा ने कहा, तेरा इसमें कुछ दोष नहीं है, क्योंकि तुझको तो पिशाच की तरह मेरा काल आकर लग गया है, जो यह सारी बातें कहला रहा है। चहत न भरत भूप पद भोरे, विधिवश कुमति बसी उरे तोरे। सो सब मोर पाप परिणामो, भयउ कुठार जय विधि बामो। सुबस बसी फिरी अवध सुहाई, सब गुण धाम राम प्रभुताई। करि आई भाई सकल सेवकाई, होई है त्योपुर राम बड़ाई। तोर कलंक मोर पछताऊ, मयु न मिटिए न जाई काऊ। अब तो नीक लाग करू सोई, लोचन ओट बैठे मुख गोई। जब लगी जियो कहो कर जोरी, तब लो जनी कछु काशी बहोरी। फिर पछते हसी अंत भागी, मारे सुगाए नाहरु लागी। परे उराऊ कई कोटि विधि, काहे करसि निदान। कपट स्यानी न कहती कछु, जागति मनहु मसान। सियावर रामचंद्र शंकर जी माँ, जय जय सीताराम हरि। मंगल भवन अमंगल हारी, प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। भरत तो भूल कर भी राज्य पद नहीं चाहते, होनहार के बस होकर ही तेरे हृदय में यह कुबुद्धि हुई है। सो यह सब मेरे ही पापों का परिणाम है कि जिससे विधाता कुछ समय में टेढ़ा हो गया है।
अयोध्या फिर अच्छी प्रकार से बसेगी और सब गुणों के धाम से रामचंद्र जी की प्रभुता होगी। सब भाई उनकी सेवा करेंगे और तीनों काल में श्री रामचंद्र जी की बड़ाई होगी। परंतु हे पापी, तेरा यह कलंक और मेरा पछतावा मर जाने पर भी न मिटेगा और न कभी जाएगा। अब तो तेरे जी को अच्छा नहीं लगे उसे ही कर, किंतु मुख छिपाकर मेरी आँखों की आड़ में बैठ जा। हाथ जोड़ता हूँ, जब तक जीऊँ फिर कुछ मत कहना हे अभागिन। जैसे कोई सिंह को तृप्त करने को गाय का वध करे और सिंह के न खाने पर पछतावे, वैसे ही तू भी पीछे पछताएगी। महाराज उसको करोड़ों प्रकार से समझा कर पृथ्वी पर गिर पड़े और कहा, नाश किए डालती है, किंतु तो भी यह कपट में सियानी कैकेयी कुछ नहीं बोली, मानो शमशान जगाती है। यदि आपको यह रामायण अच्छा लगा हो तो कृपया कर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हम आगे नई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।